कोरोना टीका भितरे अधिक फलप्रद कोवैक्सीन टीका भारत प्रस्तुत करुथिबा एही स्वदेशी टीका कोरोना भाइरस को प्रतिहत करिबारे अधिक सामर्थ्य रखुचे एहा स्पष्ट करिछि आईसीएमआर भाइरस रो डबल म्यूटेशन को रोकिबारे कोवैक्सीन अधिक फलप्रद बोली आईसीएमआर कहिछि कोवैक्सीन प्रस्तुत करुछि भारत बायोटेक कंपनी भारत रे कोवैक्सीन और कोविशील्ड टीका दिया जाउछि एथिसह भारत रे रूसिया रो टीका स्पुटनिक भी व्यवहार पर मंजूरी दिया जाए ए सबु टीका भितरे कोवैक्सीन भाइरस रो मुकाबला करि पारे अधिक प्रभावी बोली कहिछि आईसीएमआर इस संपर्क में अधिक आलोचना पर वरिष्ठ चिकित्सक प्रोफेसर श्रीकांत धर फोन लाइन जोड़ी होती डॉक्टर धर आपको स्वागत करोड़िया को डॉक्टर धर वर्तमान जो आईसीएमआर स्पष्ट करोना टीका भितर अधिक फलप्रद हो कोवैक्सीन टीका या कमी देखुं ଏଇଟା ଗୋଟେ ଖୁସିର ଖବର କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହବ ନାହିଁ। ଆମେ ଆଗରୁ ଯେତେବେଳେ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ଥିଲା କୋଭାକ୍ସିନ ଆଉ କୋଭିସିଲ୍ଡ ଭିତରେ, ଯେତେବେଳେ ଏହାର ଅନ୍ତିମ ପରୀକ୍ଷା ପରୀକ୍ଷଣର ରେଜଲ୍ଟ ଆସିନଥିଲା, ସେତେବେଳେ ବି ରାଜ୍ୟ ସରକାର କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏହାକୁ ଇଣ୍ଟରିମ୍ ୟୁଜ୍ ପାଇଁ ଦିଆହେଇଥିଲା, ତାକୁ ଆଲାଉ କରାହେଇଥିଲା। ସେତେବେଳେ ଲୋକମାନେ ଭାବୁଥିଲେ ଏହା ଫଳପ୍ରଦ ହବ କି ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଯେତେବେଳେ ତୃତୀୟ ପରୀକ୍ଷଣ ଆସିଲା, ଆମେ ଦେଖିଲୁ ଯେ 80% ଅଧିକା ଏଇଟା ସଂକ୍ରମଣକୁ ଏହାର ଯୋଉ ଇମ୍ୟୁନୋଜେନେସିଟି ହଉଛି, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ଆଇସିଏମ୍ଆର୍ ରିସର୍ଚ୍ଚ ପରେ କୁହାହେଇଛି ଯେ ଏଇଟା ଡବଲ ମ୍ୟୁଟାନ୍ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଦେବ। ଆମେ ଆଗରୁ ଜାଣିଛୁ ୟୁକେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଏଇଟା ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ୍ ଦଉଛି, ତେଣୁ ନିଶ୍ଚୟ ଏଇଟା ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଖୁସିର ଖବର, ଯେହେତୁ ଏଇଟା ଆମର ସ୍ୱଦେଶୀ ଜ୍ଞାନକୌଶଳରେ ନିର୍ମିତ ହେଇଛି ଏବଂ ଏହା ଅଧିକ ଫଳପ୍ରଦ ସହିତ ଅଧିକ ଇକୋନୋମିକ୍ ମଧ୍ୟ। ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମ ରାଜ୍ୟରେ କୁହନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଦେଶରେ କୁହନ୍ତୁ, ଯୋଉ ଭ୍ୟାକ୍ସିନେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ଏହା ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ମୁଖ୍ୟ ଅଙ୍ଗ ହେଇଛି, ଆମକୁ ଆଗତ ଦିନ ଗୁଡ଼ିକରେ ଏହା ଯେହେତୁ ଅଧିକ ଫଳପ୍ରଦ ହେଇଛି, ଦ୍ୱିତୀୟ ଲହରୀରେ ଏଇଟା ନିଶ୍ଚୟ ଆମକୁ ସହାୟତା ହବ ଆଗତ ଦିନକରେ କୋଭିଡ୍ ବିଜୟ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ ବିଜୟ କରିବା ପାଇଁ। ଆଜ୍ଞା ଡକ୍ଟର ଧର, ଦିନକୁ ଦିନ ନୂଆ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି, ତା ସହିତ ପିକ୍ରେ ରହୁଛି କରୋନା ଗ୍ରାଫ ଏବଂ ଏହାରି ଭିତରେ ଯେଉଁ ସବୁ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ରହିଛି ତାରି ମଧ୍ୟରେ କୋଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଅଧିକ ଫଳପ୍ରଦ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, କିନ୍ତୁ ନୂଆ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଭିତରେ ନୂଆ ଭ୍ୟାରିଏଣ୍ଟ ଭିତରେ ଏହା କେତେ ଫଳପ୍ରଦ, ଏହାକୁ କରୋନାକୁ ମାତ୍ ଦେବାରେ ଏହା କେତେ ସଫଳ? ଶୁଣନ୍ତୁ, ଆଗରୁ ଯେତେବେଳେ ପାଖାପାଖି ତୃତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପରୀକ୍ଷଣ ହେଲା, ପାଖାପାଖି 25,000 ଲୋକଙ୍କ ଉପରେ ଟ୍ରାଏଲ କରିକି ଦେଖାହେଇଥିଲା 80% ଅଧିକ ଫଳପ୍ରଦ ରହୁଛି ବୋଲି, ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ କୁହନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ, ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଦେଖାଯାଉଥିଲା 60% ଇଫେକ୍ଟିଭ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଏବେ ଯେତେବେଳେ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କ ଉପରେ ଟ୍ରାଏଲ ହେଇସାରିଲାଣି, ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଉପରେ ଟ୍ରାଏଲ ହେଲାଣି, ସେମିତି କୌଣସି ବିଶେଷ ପାର୍ଶ୍ୱ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନାହିଁ, ଇଫେକ୍ଟିଭନେସ୍ ମଧ୍ୟ ଏହା ଆସୁଛି। ଆଉ ଏବେ ଯାହା ଆଇସିଏମ୍ଆର୍ ବହୁତ ତା ଭିତରେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିକି କହିଛନ୍ତି, ଏହା ଡବଲ ମ୍ୟୁଟାଣ୍ଟ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଫଳପ୍ରଦ, ତେଣୁ ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଡବଲ ମ୍ୟୁଟାଣ୍ଟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସବୁଠୁ ବେଶୀ ଉପଦ୍ରବ କରିଛି, ଆର ଯୋଉ ଆମର ସ୍ଥିତି ଅଛି ଏହାକୁ ବିଗାଡ଼ିଛି, ଏବଂ ୟୁକେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଯୋଉଟା ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ପାଖାପାଖି 80% ସଂକ୍ରମଣ ୟୁକେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ରୁ ଆସୁଛି, ତେଣୁ ଏଇ ଦୁଇଟିକୁ ଯେହେତୁ ଏ ଫଳପ୍ରଦ ହେଇପାରୁଛି, ତେଣୁ ଆମେ ଆଗତ ଦିନ ଗୁଡ଼ିକରେ ଆଶା କରିବା ଯେ ଭାରତ ବାୟୋଟେକ୍ର ଯୋଉ କୋଭାକ୍ସିନ୍ ଆମର ସ୍ୱଦେଶୀ ଜ୍ଞାନକୌଶଳରେ ହେଇଛି, ନିଶ୍ଚୟ ଏହା ଆମକୁ ବେଶୀ ଫଳପ୍ରଦ ହବ ଏଇ ଯୁଦ୍ଧରେ ଆଗକୁ ଆଗେଇ ନେବାକୁ କୋଭିଡ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ। ନିଶ୍ଚୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଭାରତ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଥିବା ଏହି ସ୍ୱଦେଶୀ ଟୀକା କରୋନା ଭାଇରସକୁ ପ୍ରତିହତ କରିବାରେ ଅଧିକ ସାମର୍ଥ୍ୟ ରଖୁଛି, ତା ସହିତ ଭାଇରସର ଯେଉଁ ଡବଲ ମ୍ୟୁଟେସନକୁ ରୋକିବାରେ ମଧ୍ୟ କୋଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଅଧିକ ଫଳପ୍ରଦ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଡକ୍ଟର ଧର ଆମ ସହ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରୁଥିବାରୁ। ସେପଟେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଅନୁଯାୟୀ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଓ ଖୋଲା ବଜାରକୁ 50% ଟିକା ଯୋଗାଇବେ ଉତ୍ପାଦନକାରୀ ସଂସ୍ଥା। ଉତ୍ପାଦନକାରୀ ସଂସ୍ଥାଠାରୁ ଟିକା କିଣିପାରିବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର। ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଟିକାର ଦର ଧାର୍ଯ୍ୟ କରିଛି ଟିକା ଉତ୍ପାଦନକାରୀ ସଂସ୍ଥା ସେରମ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍। ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ 400 ଟଙ୍କାରେ ଏହି ଟିକା ଯୋଗାଇ ଦିଆଯିବ। ସେହିପରି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ହସ୍ପିଟାଲଗୁଡ଼ିକ ଏହି ଟିକା କିଣିଲେ 600 ଟଙ୍କା ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ବିଶ୍ୱସ୍ତରରେ ବିକ୍ରି ହେଉଥିବା ଅନ୍ୟ ଟିକା ତୁଳନାରେ କୋଭିସିଲ୍ଡ ଟିକା ଟିକିଏ ଶସ୍ତା ରହିଛି ବୋଲି କମ୍ପାନୀ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି। ଆମେରିକା ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ର ଦର 1500, ରୁଷିଆ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ର ଦର 750 ଓ ଚୀନ୍ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ର ଦର 750 ରହିଛି। ଆସନ୍ତା ମେ 1ରୁ 18 ବର୍ଷରୁ ଅଧିକ ବୟସ୍କଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କରୋନା ଟିକା ଦିଆଯିବା ନେଇ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଛି, ତେଣୁ ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଟିକାର ଦର ସ୍ଥିର କରିଛି କମ୍ପାନୀ।
रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड पक्षर जामनगर रिफाइनरी रे दैनिक 700 मेट्रिक टन मेडिकल मानर ऑक्सीजन उत्पादन करनोटी राज्य और गोटे केन्द्रशासित अंचल को बिना मूल्य जोगाई दि जा विगत दुई दिन धरी दैनिक गुजरात महाराष्ट्र मध्यप्रदेश दामन और दीव और दादरा और नगर हवेली केन्द्रशासित अंचल को सेमानक स्वतंत्र आवश्यकता अनुसार 700 टन ऑक्सीजन स्वतंत्र टैंकर जरिया बिना मूल्य परिवहन करा जाउछि। ए सबु राज्य और केन्द्रशासित अंचल अति कम्रे 70,000 अति गुरुतर कोरोना रोगी दैनिक आवश्यकता पूरण करने को ऑक्सीजन यथेष्ट हेबो। पूर्वर जामनगर रिफाइनरी रे मेडिकल मानर ऑक्सीजन उत्पादन होता शिल्प ग्रेड ऑक्सीजन अशोधित तैलर पेट्रोल डीजेल और जेट इंधन आदि प्रस्तुति में व्यवहार करा मात्र देश में कोरोना संक्रमण बढ़िबा जोगु ऑक्सीजन चाहिदा वृद्धि पाइपे लगला से रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड पक्षर शिल्प व्यवहार होगा ऑक्सीजन को नहीं मेडिकल मानर ऑक्सीजन उत्पादन लगी उपकरण स्थापन व्यवस्था विकसित कर अन्य राज्यगुड़िकर चाहिदा आसिले कंपनी सेमानुकु मध्य मेडिकल मानर ऑक्सीजन जोगाई देबाकु प्रस्तुत रहिछे। कंपनी एहारो मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन उत्पादन क्षमता को दैनिक 1000 टन को वृद्धि करिबाकु योजना रखिथिबा जणा पडिछे। कोरोना स्थितिर मुकाबला पई राज्य सरकार संपूर्ण प्रस्तुत एहा कहिसेंती डीएमईटी डाक्टर सीबीके महांते से कहिसेंती राज्य रे कोरोना चिकित्सा पई व्यापक भित्तिभूमि सृष्टि करा जायछे। ए पर्यंत कोरोना आक्रांतक पई उद्दिष्ट थिबा जनरल बेड रो मात्र 26% व्यवहार होई पारिछे। सेहिपरि आईसीयू बेड रो मात्र 14% व्यवहृत होईछे। गत काली सुद्धा समग्र देश रे मोट 2448 डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल कार्यक्षम होइछि किंतु आम राज्य में 70 डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल प्रतिष्ठा होइछि। वर्तमान राज्य में आक्रांतों संख्या देखिले से मात्र 31 कोविड हॉस्पिटल आवश्यकता रही राज्य में आद ऑक्सीजन अभाव नहीं बोली स्पष्ट करिसेंती डीएमईटी। प्रथम वर्ष जो कोरोना स्थिति उपजीला सेतबेले राज्य में अति बेसी 28-30 मेट्रिक टन ऑक्सीजन दरकार पड़ा एवं मेडिकल ऑक्सीजन प्लांट और विभिन्न शिल्प संस्थार ऑक्सीजन प्लांट्रु पर्याप्त ऑक्सीजन उत्पादन होमर उत्पादन क्षमता बहुत अच्छे नियमित जोगाणकारी संस्थागुड़िक पर्याप्त परिमाणर ऑक्सीजन जोगाण प्रस्तुत रही। आरएफसी इफ्को फली संस्था पर्याप्त परिमाणर ऑक्सीजन देवे बोली कहिछन्ते। इनसीडेन्सटा देखा कल जत 260,000 पखापाखि पहुँचीला कि 2448 डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल तैयारी से अनुसार ओडिशार स्थित की देखता आमर के आम 3,500-4,000 पर्यंत पहुँचे आम एपर्त अति कम्रे 70 डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल क्रिएट कर सारे किंतु से ही अनुपात देखिले आम रिक्वायरमेंट मात्र 31 तेणु आम एथरु आपण अनुमान करेंगे भविष्य पाई कि आम केते दूर प्रस्तुत ऑक्सीजनटा ऑक्सीजन मेडिकल ऑक्सीजन प्लांट रू तैयारी एंड विभिन्न बड़ बड़ इंडस्ट्री लाइक स्टील प्लांट रो राउरकेला स्टील प्लांट रो प्रोडक्शन कैपेसिटी 700 मेट्रिक टन पर डे किंतु लास्ट एपिडेमिक से आम मात्र यूज करूँ मैक्सिमम 30 मेट्रिक टन पर डे तेणु से दृष्टि आप देखिए भविष्य पाई कि आम के दूर प्रिपेयर हो पार तेणु यहीटा को आमको मैनेज कर विशेष किसी असुविधा हेनी आम मैंने प्रस्तुत अच्छु से टीएमसी गुड़ाक मैं गोटे डरमांड स्टेट अच्छी जितेबाला जोटा दरकार हम तक एग्रेड करूँ बर्तमान कम संख्यक लोक आसु से कहते प्रति गाँव गोटे गोटे टीएमसी करी पब्लिक रिसोर्सटा को अननेसेसरी वेस्टेज करूँ ना तेणु प्रति ब्लॉक रे गोटे लेखा क्लस्टर टीएमसी करने कि निष्पत्ति नीतिगत भाव में निपर जदि आवश्यक हम प्रति ब्लॉक रे नंबर ऑफ टीएमसी भी बढ़ सारा राज्य में फ्लाइंग स्क्वाड चढ़ाऊ कोविड औषध कला बजारी प्रसंग राज्य विभिन्न स्थान में फ्लाइंग स्क्वाड जांच चली बारीपदार 4 मेडिसिन स्टोर में जांच कर टीम से हीपरी कटक रे एक ड्रग फार्म भुवनेश्वर 2 हॉस्पिटल रे जांच करा जायछि पूरी अनुगुल और जाजपुर रे चढ़ाऊ करी डिस्ट्रीब्यूटर लिस्ट मागिछि टीम श्रीमंदिर प्रशासन पक्षर नीलाचल भक्त नवास कोविड केयर सेंटर रे सब बेड रे ऑक्सीजन रहिबो
आसंता एक तारीख रु 18 वर्ष रु ऊर्ध सेवायतंकु टीका दिया क्रम रथ कार्य नियोजित समस्त सेवायत टीका नेबे सेवायतंक प्रति परिवार को ट्रैकिंग करा जिबो के टीका नेछि किए नेब कहार स्वास्थ्य किपरि अछि सेने व्यवस्था करा जिबो बोली श्रीमंदिर मुख्य प्रशासक कहिछन्ति। सात जणिया सेवायत कमिटी गठन होइछि सेपटे प्रतिटि निजोकर सदस्यंकर व्यक्तिगत भावरे ट्रेसिंग करा जिबा नै निर्देश दिया जाइछि। आसंता शनिवार बैठक रे राज्यर भक्तंक पई जारी होइ पारे नूतन एसओपी। आपण माने जानिछन्ति कि गोटे कोविड केयर सेंटर हिसाब रे आमे भक्त निवास आज आरंभ हेबाकू जाउछि से पाई जहाँ जहाँ औषध दरकार हम जहाँ आम डॉक्टर नर्स दरकार हम से सबू व्यवस्था होगा से गोटे एम्बुलेन्स भी रखाही कि जदि किसी असुविधा हेले किसी जदि के सीरीयस हो तो आम रेफरल फर्स्ट रेफरल सेन्टर हो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पिटाल एक तारीख रु 18 वर्ष रु ऊर्ध लोकों को भी टीकाकरण व्यवस्था करने को नियमावली आसब से पाई आमे प्रस्तुत होगा चाहूँ। आम आज अनुरोध करुच्छ कि जहाँ आम स्वतंत्र गोटे टीकाकरण गोटे केन्द्र चली सेवायत मान परिवार टेस्टिंग फैसिलिटीज टेस्टिंग भी गोटे केन्द्र चली भी जिते रिक्वायरमेंट आसब किसी असुविधा ना। पुरी जिल्ला रे कुंभमेला फेरंतांक संख्या 32 रे पहुंचिछे सेमानक मधेरु 24 जणकर आरटीपीसीआर टेस्ट करा जायछे 16 जणकर रिपोर्ट आसीछि जणे पॉजिटिव चिन्हट होइतिबा बेले 15 जणकर रिपोर्ट नेगेटिव आसीछि 10 जणकर रिपोर्ट आसी नथिबा बेले 6 जण टेस्ट करि नाहंती। एरे सूचना दैछंती श्रीमंदिर उन्नयन प्रशासक अजय जेना। सेवायतंक पई आजिठारु आरंभ होइछि कोविड केयर सेंटर जिलापाल शिविर को उद्घाटन करिछंती 40 रूम रे संगरोध व्यवस्था सह चिकित्सा करा जिबो एथि सहित गोटी एम्बुलेंस और गोटी जरूरीकालीन सेवा पई रहिछि स्वतंत्र मोबाइल यूनिट सेवायत मानक कोविड सचेतनता पई दुईटी सचेतनता गाड़ी शुभारंभ करा जायछि। ए गाड़ी दुईटी सेवायत मानक साहिरे बुली सचेतनतार बार्ता प्रदान करिबो। सेवायतंक स्वास्थ्य को गुरुत्व दे श्रीमंदिर प्रशासन पक्षर आज आरंभ होती कोविड केयर सेंटर सेवायत स्पेसिफिक नियाचल भक्त निवास में मुख्य प्रशासक जिलापा यार शुभारंभ कर तो निहाती है जेहेतु धीरे धीरे सेवायत संख्या पजिट बढ़ुच्च तेनाली कि आइसोलेसन ने कि चिकित्सा हे से सब गुरुत्व बहन करती तेनाली आम सहित वरिष्ठ सेवायत तथा श्रीमंदिर परिचालन कमिटर प्रदेश सदस्य रामचंद्र दास महतर अच्छा आज्ञा जी कह जो कोविड केयर सेंटर आज आरंभ होते आवश्यक पड़ी और गत वर्ष मध्य आरंभ निश्चित भाव में सेवायत भितरे किछि आमर कुंभमेला फेरंता अछंती एवं आगामी चंदन यात्रा रथ यात्रा को आख्याग रखिक आमर प्रिय मुख्य प्रशासक किशन कुमार से गोटे कोविड पई गोटे कमिटी सात जन सेवायत प्रतिनिधि की नहीं करी मध्य गठन करिसंती एवं ए जो सेंटर टी ये सेंटर टी प्रथम जेहेतु सेवायत मानकर छोटो घर रहिबा होम क्वारंटाइन्स रे असुविधा होची सेतिपई एठी खोला जाइची नीलाचल भक्त निवास रे वर्तमान पई सेठी 40 गोटी डबल बेड रूम अच्छी सेठी रहिबा खाइबा समस्त व्यवस्था मंदिर प्रशासन जिला प्रशासन तरफ डाक्टर औषध सब प्रकार सुविधा जिला प्रशासन तरफ मंदिर प्रशासन तरफ कर गोटे आरआरटी टीम रखा जाए जी कि तुरंत कौन सेवायत स्वास्थ्य समस्या पाखे पहुंचे तो कोविड 19 आंबुलांस गोटे कर घर आने जदि देखा तो मोटामोटी भाव में कह आप देखु किए हूँ नीलाचल भक्त निवास जोटि की स्वतंत्र भाव में आज यही आरंभ होमती कौन देखुं मात्र सेवायत रही है कि डॉक्टर टीम रही है ये तो डॉक्टर टीम तीन जन रे नर्स दिज रे सेवायत आसी ना आज आसी ना बोधे कल एडमिनिस्ट्रेटर कहला चलेबे कि आज चलेबे आम तो निर्दिष्ट किसी तथापि तो आज से इनॉग्रेशन करदे के चलेबे स्वतंत्र भाव में जो सेवायत मैंने रही है एटी चिकित्सा करा जिवो आइसोलेसन रखा जिवो जहाँ अति गुरुतर हम से आंबुलांस जो आईडीएच पठा जाव आहरी आवश्यक पड़े जो कोविड मैनेजमेंट क्लस्टर कराई खोर्धा बीएमसी भुवनेश्वर और पूरी से अनुसार जो भी आईसीयू खाली थी से पठा जाव तो निहाती भाव आग को चंदन जाते रथयात्रा थी सेवायत स्वास्थ्यवस्था को गुरुत्व दिखाई से अनुसार आज ये पदक्षेप आरंभ कर। राज्य में 5000 मुहा दैनिक संक्रमण 24 घंटे 4851 पॉजिटिव चिन्हट होता बेले 5 जणों मृत्यु होइछे
क्वारेन्टाइन 2814 और लोकाल केस 2037 चिन्हट होती। खोर्धु 703, सुंदरगढ़ 516 और नुआपड़ 486 संक्रमित बाहरी। बरगढ़ जिलूर 318, कटकु 304, झारसुगुड़ 290 कोरोना आक्रांत चिन्हट होते। बलांगीर 227, पुरी 223, नवरंगपुर 194, संबलपुर 171, केन्दुझर 166, गंजाम 151, अनुगुल 111 संक्रमित बाहरी। सेहिभली रायगढ़ 85, कलाहांडी 79, मयूरभंज 78, भद्रक 73, नयागढ़ 66, जाजपुर 64, कोरापुट 62, केन्द्रापड़ा 58, बालेश्वर 52 कोरोना आक्रांत चिन्हट होती। सेपटे दिनकरे 5 जनक जीवन नहीं कोरोना। नुआपड़ 2, मयूरभंज, सुंदरगढ़ और कटकु जड़े लेखाएं मृत्यु हो। राज्य में कोरोना जनित मृत्यु संख्या 1958 को वृद्धि पाई। राज्य में मोट आक्रांतों संख्या 382,315 और सुस्थों संख्या 349,377 को वृद्धि पाई। राज्य में विभिन्न हस्पिटाल 30,927 आक्रांत चिकित्साधीन अच्छा। देशरे 3,00,000 महा दैनिक संक्रमितों संख्या दिनकरे रेकर्ड 2,95,141 संक्रमित चिन्हट होता बेले 2,023 जन जीवन नहीं महामारी। यहसह मोट मृत्यु संख्या 1,82,553 को वृद्धि पाई। से 21,57,000 टपिची आक्टिव केस संख्या। सप्ताह है देश में लगातार 2,00,000 अधिक आक्रांत चिन्हट होते। इस सप्ताह में 16,00,000 अधिक पॉजिटिव चिन्हट होता बेले मृत्यु संख्या बढ़ी चली। महाराष्ट्र दिनक सर्वाधिक 62,000 अधिक संक्रमित बाहरी बेले 519 जीवन नहीं महामारी। से उत्तर प्रदेश 29,000, दिल्ली 28,000, कर्णाटक 21,794 और केरल 19 अधिक नुआ केस बाहरी। सेपटे मे 1-18 वर्ष रु अधिक टीका अनुमति नेबा विभिन्न राज्य एमानक मागणा टीकाकरण घोषणा करुछन्ते। आसाम परे उत्तर प्रदेश सरकार 18 वर्ष रु अधिक समस्त मागणा टीका घोषणा करिछन्ते। महाराष्ट्र नासिक्र एक घरोई हॉस्पिटल रे ऑक्सीजन टैंकर लीक होई। डॉक्टर जाकिर हुसैन हॉस्पिटल रे घटी अघटन। यापर डाक्तरखाना रे भर्ती होइतिबा 171 जन रोगी को अन्य हॉस्पिटल को स्थानांतर करा जाय छे। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे कहिसेंती ए अघटन रे कोनोसी रोगी कर मृत्यु होइना ही। ऑक्सीजन लीक कंट्रोल कर दिया जाय छे। रोगी मानको निरापद भाबे स्थानांतर करा जाय छे। केउ कारण रो ऑक्सीजन लीक हेला ताहा जणा पड़ी नाही। देश में ऑक्सीजन रो घोर अभाव थिबा बेले एभली अघटन को नहीं चर्चा जोर धरी। कोरोना काल रे बड़ निष्पत्ति, मैट्रिक बोर्ड परीक्षा बातिल कले राज्य सरकार। मुख्यमंत्री का निर्देश क्रमे एहा घोषणा करिछंती विद्यालय और गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास। मंत्री कहिछंती राज्य रे कोरोना संक्रमण वृद्धि पाउथिबारु पिलांक जीवन सुरक्षित रखिबा पई मैट्रिक परीक्षा को बातिल करा जायछे। बोर्ड पक्षरु धार्य पद्धति आधार रे परीक्षा फल प्रकाश करा जिवो। जेउ माने परीक्षा फल को नै असंतुष्ट हेबे सेमानक पई परवर्ती समय रे परीक्षा करा जिवो। मार्क को नै कोनोसी छात्र छात्री असंतुष्ट हेले कोविड स्थिति सुधुरिबा परे सेमानकु परीक्षा पई सुजोग दिया जिवो। आसंता मे 3 रे मैट्रिक परीक्षा हेबार थिला। ए वर्ष पाखापाखी 6,00,000 पिला मैट्रिक परीक्षा देथांदे। कोरोना संक्रमण धीरे धीरे बढ़िबारु किछि दिन तले मुख्यमंत्री मैट्रिक परीक्षा को स्थगित रखिथिले। मैट्रिक बोर्ड सह मद्रासा बोर्ड परीक्षा भी बातिल करा जायछे। पूर्वरु सीबीएसई आईसीएसई दशम परीक्षा को बातिल करि दिया जायछे। एहा पूर्वरु नवम एवं एकादश पिला बिना परीक्षा रे पास हेबा नै घोषणा करिथिले राज्य सरकार। गतकाल मैट्रिक छात्र छात्री माने नवीन निवास आगे धारणा दे परीक्षा बातिल नै मुख्यमंत्री को अनुरोध करिथिले। तमिलनाडु, महाराष्ट्र, दिल्ली समेत प्राय 6 राज्य मैट्रिक बोर्ड परीक्षा बातिल करि सारिछन्ते। कोविड 19 महामारी अत्यधिक संक्रमण को दृष्टि रखी विद्यालय और गणशिक्षा विभाग समस्त अंशीदार पुंगानुपुख आलोचना करा जाई चलित बर्ष 3/5/2021 माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा परिचालित तो दशम श्रेणी परीक्षा एवं 18/5/2021 ओडिशा राज्य मद्रास शिक्षा बोर्ड द्वारा परिचालित तो परीक्षा गुड़ को बातिल करागला। यही बोर्ड मानक द्वारा निर्धारित तो पद्धति अनुजाई छात्र छात्री मानकर परीक्षा फल प्रकाशन करा जीवो।
यही परीक्षा फल जो छात्र छात्री मैंने असहमति प्रकाश करेंगे से मानक परवर्ती पर्यायर कोविड महामारी संक्रमण प्रशमित हेले बोर्ड मानक द्वारा निर्धारित दिवस परीक्षा पाई सुजोग दिया आम एक्चुअली चार्टा प्री टेस्ट देचु जो आम प्री टेस्ट लास्ट प्री टेस्ट थी जो एबेला पचरे से प्री टेस्ट मार्क उठाई जो बोले आम चाहूँ से मार्क अनुसार आम रिजल्ट रो बोले आम प्री बोर्ड बहुत सीरीयसली नहीं कारण प्री बोर्ड परीक्षा पूरा बोर्ड नेचर है प्रथम जो परीक्षा प्राक्टिस टेस्ट होता है खाली प्राक्टिस होता कि प्री बोर्ड जो परीक्षाटा होती पूरा बोर्ड नेचर होता आम भी सीरीयसली देचु तेनालीर जब मार्क दि जाए आम खुशी हूँ आम बहुत असुविधा भल लगे आम भल पढ़ी भल बहुत परिश्रम करूँ आम 80-90% भितर रखि था मार्क कि जो बात है भल पा और खराब पिला मतलब सामान तुलना कराला से आम असंतोष प्रकाश करुचु सरकार को दयाक करमको भल मार्क दे कि भल परसेंटेज आम दरकार ए खराब पिला भी भल नंबर की पास कर भल पिला भी पास करेंगे कि जस्ट पास कले कि मार्क ही ना कि आम जो 70-80% मार्क रखुलू ए कौन मानते ये 30% मार्क रख कुकुर पाई माड़ जड़े सरकारी कर्मचारी को आईएसबीबी यादव माड़ मारी अभियोग आईएसबीबी यादव नाँ से शहीद नगर थाना एतला यूनिट 9 रोकता कालुचरण परिडा नामक जड़े व्यक्ति एतलार दर्शाई जे आज सका 7 बेले कालुचरण निज कुकुर को नहीं बाहर बुलाऊ से ही अंचल रोकता आईएसबीबी यादव घर आगद कुकुर को धरी जाते कालुचरण एतिक बेले निज घर कुकुर बाहर करुते आईएस यादव कहीं घर आगद कुकुर बुलाऊ कही कालुचरण को धमक चमक देते आईएस सहित पत्नी और सुरक्षाकर्मी मिसी जा कालुचरण को माड़ मारी आहत कर अभियोग कालुचरण एतला आधार में तदंत आरंभ कर पुलिस कुकुरटा नहीं जा मत बाड़े पेलीदे मु पड़गली आंठू मोर खंडिया निजे आसामी से मत पेलीदे रास्ता उपरे गोटे कुकुरटा छाड़ीदे मत आक्रमण कर दे था मुझा मुहटा को धरी पकईली कुकुरटा को छाड़ीदे मत आक्रमण करवाई कि सी कहले एपट तू आसबूनि एपट आसे सिक्युरी गार्डर दुईटा कुकुर अच्छी कुकुर छाड़ी कुकुर जो छाड़दे छाड़ापुर बापा मो कुकुर को अटकैला बेलूर तक आईएस आउ स्त्री सिक्युरी गार्ड आसिकी मो बापा गोड़े घोषाड़ी बाड़े घोषाड़ी बाड़ी मो बापा गोड़ हाथ खंडे कले बाप कोविड नियमर खोलाखोली उल्लंघन गाँ मछे चली परेषण कोरोना संक्रमण आशंकर यात्रा ओपेरा खोला रंगमंच उपरे राज्य सरकार कटकणा लगता बेले ढेंकानाल सदर मंगलपुर पंचायत लोके मानि नाहंती गाँव में गतकाली राति तमाम चलता यात्रा परेषण मंगलपुर मजूरी मंगलपुर नढ़णपुर पांच कहानिया नछीपुरा गाँव में हजार हजार लोक एकाठी हो यात्रा उपभोग करते प्रश्न उठू गाँव में कोविड कटकणा उल्लंघन करते बड़ आयोजन है किपर स्थानीय प्रशासन और पुलिस ए संपर्क में खबर पाइला ना नहीं किपर कटक्रे दिनक दिन वृद्धि पाइबारे लगी कोरोना संक्रमित संख्या यह दृष्टि रखि कटक्रे आउ एक बेसरकारी हस्पिटाल को कोविड हस्पिटाल परिवर्तित करा मंगलवार सृष्टि कोविड हस्पिटाल मोट 90 बेड रखा जाय 50 आईसीयू रो व्यवस्था रही हस्पिटाल कर्तृपक्ष आलोचना करिसेंते हमर प्रतिनिधि नवेश महंती देखि कटक सहर तृतीय बेसरकारी कोविड हस्पिटाल भाव आज कार्यक्षम हो सृष्टि हस्पिटाल आम बर्तमान से सृष्टि हस्पिटाल अच्छा संपूर्ण भाव प्रस्तुति शेष हो जाम सहित अच्छा डॉक्टर प्रदीप कुमार गिरी सुशील हस्पिटाल सृष्टि हस्पिटाल कर्मकर्ता अर्थात चिकित्सा कर डॉक्टर आलोचना करवा मु प्रथम धन्यवाद देवी आम गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा आउ सीएमसी कमिश्नर जी कि आमको आउ थे अलाउ कले टू स्टार्ट डेडिकेटेड कोविड हस्पिटाल इन कटक वी आर फुल्ली प्रिपेयर्ड आउ समस्ते आम स्टाफ मैंने भी पूरा प्रिपेयर्ड विथ लास्ट इयर जमी आम ट्रीटमेंट करूँ कि जी सब समस्त को भल सेवा जोगे आम पूरा प्रस्तुत अच्छा बेड रही एम पाखे ये टोटल 91 बेड अच्छी से 50 आईसीयू
आउ 40 आईएसडीयू अछि ता संगरे आमर लेबर रूम ओटी डायलिसिस आउ सीटी स्कैन मध्ये एबीडी अवेलेबल हे गेलानी तो सेथिरे पई आमे चाहू आमे बाबू जो सब सब भलो ट्रीटमेंट करिया पई आमे चेष्टा करिवु। सर लास्ट इयर एक्सपीरियंस केमि थिला कोविड मुकाबला समय रे? लास्ट इयर तो आपण माने जानि छथि 3 मास काले बहुत कष्ट रे समस्त रहिथिले बट फिर भी आमर परफॉर्मेंस भी भलो थिला आउ आमे भलो ट्रीटमेंट भी देइथिलु। केते मैन पावर लागछ डॉक्टर केते पैरामेडिकल स्टाफ? आमर डॉक्टर्स टोटल 8 जन डॉक्टर अछन्ती एठी ता संगरे मैन पावर स्टाफ नर्स आउ एक्सपीरियंस स्टाफ नर्स एंड फार्मासिस्ट भी अवेलेबल अछन्ती। धन्यवाद सुनथले प्रतिक्रिया डॉक्टर। समय होइछ बुलेटिन को एटर किबा नमस्कार।